ऐसा क्या होता है कि कुछ विशेष लोगों से आप हाथ मिलाते टाइम अलग महसूस करते हो कि नहीं करते हो? आप जब अपने एनटीसी लीडर से, आप जब अपने सीटीसी लीडर से, आप जब कंपनी डायमंड लीडर किसी भी व्यक्ति से जब मिलते हैं तो ऐसा अजीब सी फील क्यों आती है? ऐसा डर सा, खुशी सा, ये क्या है? कोई वाइब्रेशन है जो वहां से यहां आ रही है, कोई वाइब्रेशन है जो वहां से यहां आ रही है। तो जब प्रकृति के अणु अणु में एक वाइब्रेशन आ रही है और मेंटल मास्टरी करनी है तो आज के बाद सोच को एक्टिवेट करना है, सोच को एक्टिवेट करना है।